Very good morning, all of you. Today's class is Higher Functions of Brain, and we will discuss about learning and memory system. Higher functions of brain में आज हम लोग learning and memory के बारे में पढ़ेंगे. I will concentrate today's topics in the learning only. So this video will be related to the concepts of learning. We can say it is the physiological basis of learning, classification of learning, and what are the various characteristics of the different types of or different types of learning. So learning and memory, these are the two important things that are related to with our intelligence, our cognitive functions. It is basically our important higher function of brain. And very important organs of the brain are involved in it. Some cognitive organs that are involved for the learning and memory, like forebrain, sensory cortex are involved, as well as hippocampus, and the limbic system is involved in the learning and memory. Obviously, all the various sensory and motor systems are also understand depending upon the type of learning the person is going on. Before going on the much detail, I first want to differentiate between the two terms. One is called learning and another is memory. So what is learning? Learning is the neural mechanism by which individual changes the behavior on basis of past experience. So एक simple definition के form में ये है कि यदि कोई individual अपना बिहेवियर चेंज करता है ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपीरियंस, उसके अपने जो भी एक्सपीरियंस है उनके बेसिस पे यदि चेंज ऑफ बिहेवियर टेक्स प्लेस, एंड दिस इज ओनली पॉसिबल बाय सम न्यूरल मैकेनिज्म, दैट इज समटाइम्स एट द लेवल ऑफ द रिफ्लेक्स, समटाइम्स एट द लेवल ऑफ द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. सो इट डिपेंड्स अपॉन द व्हाट इज द टाइप ऑफ एक्सपीरियंस, व्हाट इज एसोसिएशन. So the place of the mechanism differentiates also. So learning में, learning की जब हम बात करेंगे, जब हम कुछ चीज बोलते हैं learn कर लिए, that learn is only possible when we see the change in behavior. So change in behavior is the essential characteristic of the learning. Now coming to the memory. Memory is related to the acquisition, storage and retrieval of information. जो भी sensory information हमारे पास आता है, उस information को आने का process, that is acquisition, उसको receive करना, then उसे कुछ time के लिए या कुछ लंबे time के लिए उसे store करना, और फिर बाद में उसको retrieve करना, जैसे कभी requirement हो उस information को, तो उसे present करना. So that is the whole process is called as the memory. So memory is basically acquisition, storage and retrieval of information. When we say acquisition, it is having the another two components. One is called encoding, to encode the information, and then there is basically to store the information. So, जो इंफॉर्मेशन आया जिस फॉर्म में हमारे पास, और उसको इनकोड करना और स्टोर करना. सो मोस्ट इन मेनी ऑफ द टाइम्स यू मस्ट हैव हर्ड ए कॉमन एपिलो, कॉमन वर्ड्स, कॉमन सेंटेंस फ्रॉम द सीनियर्स, दैट यू माइट हैव मेमोराइज ऑल द कॉन्सेप्ट बट यू हैव नॉट लर्न्ड. सो मेडिकल साइंस में जब हम लोग बात करते हैं तो हम हमेशा ये बात करते हैं कि मेमोरी से ज्यादा जरूरी, मेमोरी तो है जो कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में जानकारी रखना, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है हमें उस टॉपिक को लर्न कर लेना. सो द चेंज ऑफ बिहेवियर, जिसमें कि हम खुद से हमने क्या सीखा, सो ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपीरियंस. सो मेमोरी इज बेसिकली एसोसिएटेड विथ द चेंज ऑफ बिहेवियर, देन इट कन्वर्ट्स इन टू द लर्निंग. I will concentrate mainly on the today in this video section. We will concentrate mainly on the learning.
हम आज इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ लर्निंग के बारे में बात करेंगे, उसके डिफरेंट टाइप्स के बारे में बात करेंगे। सो बिफोर गोइंग टू दैट, सम डेफिनेशंस ऑफ लर्निंग। इसके अंदर इस डेफिनेशन ऑफ लर्निंग में चेंज ऑफ बिहेवियर एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। सो लेट्स सी हाउ द लर्निंग हैज बीन डिफाइंड बाय द डिफरेंट प्लेसेस। इट इज बेसिकली द एबिलिटी ऑफ द प्रीवियस एक्सपीरियंसेस टू मॉडिफाई द इनबॉर्न रिएक्शन और क्रिएट न्यू वन। So one definition tells us that it is the ability of individual experience. Basically, it is the ability of person by which the previous experience modify the inborn reactions. कुछ reactions ऐसे होते हैं जो inborn होते हैं। उन reaction को, जैसे हमें कोई stimulus मिले और हम उसके लिए जैसे react करें, so that is called inborn reaction, या हम कुछ create करें। So ability of the previous experience to modify the inborn reaction or the create new ones is called as the learning. Another way learning is defined by, it is the acquisition of the knowledge or skill. Means अब ये जो behavior या जो हमारा reaction है, that is converted into knowledge or skill. On what? On the basis of, on the result of the previous experience and consequently caused by the altered behavior. So इस चीज को learning बोला गया। Learning को सबसे पहले कैसे define किया गया? Learning को किम्बले नाम के एक biologist हैं, उन्होंने define किया, basically he is a psychologist. He defined that learning refers to more or less permanent change in behavior occurred as a result of practice. Means करते करते, उस चीज को करते करते यदि हमारे में कोई permanent change आ जाए, then it is called learning. Eric Kandel, he had so many researches or so many experimental process in related to the learnings, aspects of learning. He defined learning as the process by which we acquire knowledge through the world. और वी एक्वायर, तो जिस प्रोसेस से हमें नॉलेज मिलता है उसको ही लर्निंग कहते हैं। सो दीज आर द वेरियस वेज द लर्निंग कैन बी डिफाइंड और लर्निंग इज डिफाइंड। टू एक्वायर नॉलेज अबाउट द वर्ल्ड, इट इंक्लूड्स ऑल द प्रोसेस, इट इंक्लूड्स द इंफॉर्मेशन, इट इंक्लूड्स द वेरियस थिंग्स, व्हाट एवर द थिंग्स वी गेट, एंड दैट होल प्रोसेस इज कॉल्ड एज लर्निंग। सो लर्निंग इज अ वेरी ब्रॉड टर्म, दैट इज what we acquire about the world, that is that process is called. So learning is of two types. Basically it is divided into two types: reflex learning and incidental learning. Reflex learning means when it is associated with the immediate behavioral change. So yadi kabhi learning yadi immediate ya turant mein yadi change hue behavior ke sath associated ho, जैसा कि अभी हमने बताया कि लर्निंग में बिहेवियर चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है, सो रिफ्लेक्स लर्निंग, और जिसके अंदर में इमीडिएट यदि यदि तुरंत यदि बिहेवियर में चेंज हुआ है, सो देन दिस इज कॉल्ड एज द रिफ्लेक्स लर्निंग। इंसिडेंटल लर्निंग इज डू नॉट एसोसिएटेड विद द इमीडिएट चेंज ऑफ बिहेवियर। सो चेंज ऑफ बिहेवियर इज नॉट इमीडिएट, बट बिहेवियर चेंज इज इंपॉर्टेंट बिकॉज लर्निंग नीड्स बिहेवियरल चेंज, right? So the incidental learning do not require immediate change of behavior, but the person gets information and develop the potential to behave differently. Means वो information के साथ में उसे potential हो जाता है, जब उसे कोई information मिले sensory input में, तो उस time में उसे ये potential हो जाता है कि वो behavior change कर सकता है, but that is not necessary to be get immediate change. So this is basically the incidental type of learning. Now we will go more details about the reflex learning. अब हम लोग more detail reflex learning के बारे में बात करेंगे, जहाँ पे immediate behavior change associated है. So reflex learning is of two main types. Reflex learning को दो main type में divide किए गए हैं. One is called associative reflex learning. Another is called non-associative reflex learning. Associative reflex learning means if the learning is associated
और इट इज रिलेटेड टू वन स्टिमुलस टू अनदर, जहां पे एक स्टिमुलस दूसरे के साथ रिलेटेड हो और वो जुड़े हुए हो, दैट इज कॉल्ड एज एसोसिएटेड लर्निंग। नॉन एसोसिएटेड लर्निंग उस तरह के लर्निंग को बोलते हैं जहां पे हम इग्नोर करते हैं एक, जहां पे हमारा माइंड इग्नोर करता है एक पर्टिकुलर टाइप के, दो पर्टिकुलर टाइप के स्टिमुलस को जोड़ने में और रिएक्ट, या वो वहां पे वो सिर्फ रिएक्ट करता है, यहाँ पे रिलेट नहीं करता है। यदि दो स्टिमुलस है दोनों को यदि रिलेट किए जाए, यदि दो अलग अलग तरह के स्टिमुलस है उनको रिलेट किए जाए, सो देन दिस टाइप ऑफ लर्निंग इज कॉल्ड एसोसिएटिव लर्निंग। एंड इफ इट इज नॉट रिलेटेड, यदि ये आपस में रिलेटेड नहीं है, देन इट इज कॉल्ड एज नॉन एसोसिएटेड। सो यहाँ पे ये मीनिंग है कि नॉन एसोसिएटिव लर्निंग इज जस्ट लाइक द रिएक्टिव, और ये इग्नोर करता है दूसरे स्टिमुलस को। सो इग्नोर और रिएक्ट द अनदर टाइप ऑफ स्टिमुलस, देन इट इज कॉल्ड एज नॉन एसोसिएटेड। एंड इफ इट इज द रिलेशन ऑफ वन स्टिमुलस टू अनदर, देन इट इज कॉल्ड एज द एसोसिएटेड लर्निंग। एसोसिएटिव लर्निंग, जैसे पर्सन लर्न्स अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन द टू स्टिमुलस और द स्टिमुलस एंड बिहेवियर। यदि कोई पर्सन जो एसोसिएटिव लर्निंग तब बोलेंगे जब पर्सन सीख जाता है कि दो डिफरेंट स्टिमुलाई में क्या रिलेशन, या कभी कभी वो स्टिमुलस के साथ बिहेवियरल चेंज को यदि कोरिलेट कर पाता है, देन दिस टाइप ऑफ लर्निंग, बोथ टाइप ऑफ लर्निंग, जहाँ पे रिलेशनशिप बिटवीन द टू स्टिमुलाई और द स्टिमुलस एंड द बिहेवियरल चेंज आर एसोसिएटेड, देन इट इज कॉल्ड एज एसोसिएटेड लर्निंग। नॉन एसोसिएटेड लर्निंग, पर्सन लर्न्स अबाउट द प्रॉपर्टी ऑफ द सिंगल स्टिमुलस, सिंगल स्टिमुलस के बारे में उसकी प्रॉपर्टीज को लर्न करता है, और वही स्टिमुलस यदि रिपीटेडली एक्सपोज किए जाए, देन द पर्सन गेट द लर्न द बिहेवियर। सो दिस टाइप ऑफ थिंग इज कॉल्ड द नॉन एसोसिएटेड लर्निंग। तो यहाँ पे दो स्टिमुलस है, यहाँ पे एक स्टिमुलस के साथ बिहेवियरल चेंज का आपस में कोरिलेशन है, यहाँ पे स्टिमुलस के साथ बिहेवियरल चेंज में कोरिलेशन नहीं है, यहाँ स्टिमुलस के साथ में रिपीटेडली एक्सपोज किए गए हुए स्टिमुलस का रोल है। सो दिस इज कॉल्ड एज नॉन एसोसिएटेड लर्निंग। पहले हम आपको ये एग्जाम्पल देंगे कि व्हाट आर द एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन एसोसिएटेड लर्निंग, एंड देन वी विल रीड अबाउट द एग्जाम्पल्स ऑफ द एसोसिएटेड लर्निंग। नॉन एसोसिएटेड लर्निंग्स में दो तरह का लर्निंग होता है, आइदर हमें रिपीटेड स्टिमुलस की वजह से हैबिट हो जाता है, सो दिस इज कॉल्ड हैबिचुएशन, या एक दूसरे तरीका होता है कि यदि पहले बार यदि हमें यदि कोई स्टिमुलस मिले और वो हमें पसंद नहीं आए, तो हम क्या होते हैं, यदि अगली बार यदि वही स्टिमुलस मिलता है तो वी बिकम सेंसिटाइज। सो आइदर हैबिचुएशन और सेंसिटाइजेशन इज एसोसिएटेड विथ एसोसिएटेड लर्निंग। नॉन एसोसिएटेड, एसोसिएटेड लर्निंग में इसको टर्म दिया जाता है कॉल्ड कंडीशनिंग, इसको बोला जाता है कंडीशनिंग। एंड यू कैन जस्ट रिकॉल फ्रॉम योर प्रीवियस क्लास नॉलेज दैट दिस लर्निंग इज बेसिकली अ रिफ्लेक्सिव टाइप ऑफ लर्निंग, एंड इसके जो टाइप होते हैं दैट इज कॉल्ड क्लासिकल कंडीशनिंग, जिसको कि पावलोव रिफ्लेक्स बोला जाता है। तो पावलोव रिफ्लेक्स जो क्लासिकल कंडीशनिंग है, जिसमें कि आपको याद करिए पावलोव कंडीशनिंग के बारे में, कि एक कुत्ता होता है, उसके एक्सपेरिमेंटल डॉग है, उस डॉग को बेल बजाते हैं उसके सामने, और बेल बजाने के बाद उसे मीट का टुकड़ा देते हैं या खाने के लिए कुछ देते हैं। सो दैट एनिमल, दैट डॉग, दैट दे कैन कोरिलेट, दैट दे कैन कोरिलेट द फूड इज एसोसिएटेड विद द बेल साउंड। सो ये दो स्टिमुलस को, बेल का साउंड और फिर बाद में ये फूड, सो इसको यदि कोरिलेट कर पाए, एसोसिएट कर पाए, तो जब भी नेक्स्ट टाइम वो बेल बजेगा, यदि रिपीटेडली इस बात को दो तीन बार कर दिया जाए, तो जब भी बाद में बेल बजेगा, और इस बार यदि किसी एक बार यदि फूड ना भी दिया जाए, तो भी कुत्ता सेलिब्रेट कर रहा था, डॉग, दैट डॉग वाज सेलिब्रेटिंग। सो दिस टाइप ऑफ लर्निंग और द चेंज ऑफ बिहेवियर इज व्हाट, चेंज ऑफ बिहेवियर इज द सेलिब्रेशन। So this is called as the associated learning or the, you can say, the classical conditioning. Another type of conditioning is called operant conditioning. It is called non-classical or the reflexive conditioning. It is called as operant conditioning or the non-classical conditioning. इसमें basically
उसे किसी भी पर्सन को लर्निंग का वैसा लर्निंग जहाँ पे वो पर्सन के साथ अपना काम करने के लिए उसे कुछ पॉजिटिव या निगेटिव री इन्फोर्समेंट दिया जाए। यदि उसे यदि उस इंडिविजुअल को यदि कोई अवार्ड दिए जाए या कोई पनिशमेंट दिए जाए और उसके बेसिस से यदि वो लर्न करता है कोई कैरेक्टरिस्टिक, देन दिस इज अगेन इट इज कॉल्ड द एसोसिएटेड लर्निंग। बट दिस टाइप ऑफ कंडीशनिंग, सो एसोसिएटेड लर्निंग के बारे में जब हम बात करेंगे इट इज कॉल्ड एज कंडीशनिंग। सो इट इज द एग्जाम्पल ऑफ कंडीशनड लर्निंग। यहाँ पे कंडीशन की इंपॉर्टेंस है, सो इट इज कॉल्ड कंडीशन लर्निंग। और यहाँ पे क्या, यहाँ कोई कंडीशन नहीं है, इट इज नॉन कंडीशन लर्निंग। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ स्टिमुलस को रिपीटेडली दिए जाएंगे तो यू गेट हैबिचुएटेड फॉर दैट स्टिमुलस एंड सो द न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज इज रिड्यूस्ड। और आइदर यू कैन गेट सेंसिटाइज इफ इट इज द नॉक्सियस स्टिमुलस। ये हैबिचुएशन एंड सेंसिटाइजेशन हमने प्रॉपर्टीज ऑफ साइनेप्स में साइनेप्टिक प्लास्टिसिटी के एग्जाम्पल में भी पढ़ा हुआ है। सो इट विल बी रिपीटेशन फॉर यू व्हेन यू लर्न अबाउट द हैबिचुएशन एंड सेंसिटाइजेशन। नाउ कमिंग टू वन बाय वन, सो एसोसिएटेड लर्निंग इज बेसिकली द रिलेशन ऑफ वन स्टिमुलस टू अनदर। इट कैन बी क्लासिकल कंडीशनिंग, इट कैन बी ऑपरेंट कंडीशनिंग। नॉन एसोसिएटेड लर्निंग जहाँ पे इग्नोर या रिएक्ट वाला बात है, इट इज ऑफ टू टाइप्स, वन इज कॉल्ड हैबिचुएशन एंड अनदर इज कॉल्ड सेंसिटाइजेशन। सो दीज आर द क्लासिफिकेशन ऑफ द रिफ्लेक्स लर्निंग। सो इंसिडेंटल लर्निंग और रिफ्लेक्स लर्निंग में ये रिफ्लेक्स लर्निंग के दो क्लासिफिकेशन हो गए, एसोसिएटेड एंड नॉन एसोसिएटेड। रिफ्लेक्स लर्निंग में ये यू कैन से इट इज रिफ्लेक्स लर्निंग के दो टाइप हो गए, जिसमें कि ये हो गया हमारा एसोसिएटेड नॉन एसोसिएटेड। एसोसिएटेड सेटिव के भी दो टाइप हो गए, क्लासिकल कंडीशनिंग एंड ऑपरेंट कंडीशनिंग। नॉन एसोसिएटेड के दो टाइप हो गए, हैबिचुएटेड एंड सेंसिटाइज। कमिंग टू वन बाय वन, फर्स्ट कमिंग टू द डिटेल्स ऑफ द नॉन एसोसिएटेड लर्निंग, जिसका कि मैंने बताया कि दो टाइप्स है, सेंसिटाइजेशन एंड हैबिचुएशन। नॉन एसोसिएटेड लर्निंग, इन दिस टाइप ऑफ लर्निंग द सब्जेक्ट लर्न्स वेदर टू इग्नोर और रिएक्ट टू ए सर्टेन स्टिमुलस। अब इसमें ये होता है कि यदि आपको किसी और स्टिमुलस रिपीटेडली दिया जाए तो आप उसमें ये देखेंगे कि आपको इग्नोर करना है उस स्टिमुलस को या आपको उसके लिए रिएक्ट करना है। यदि आप इग्नोर करने लगते हैं दैट टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक इज कॉल्ड हैबिचुएशन मीन्स, या यदि आप रिएक्ट करने लगते हैं तो दिस टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक इज कॉल्ड सेंसिटाइजेशन। आई विल डिस्कस मोर डिटेल्स अबाउट दिस। इट इज सिंपल वे ऑफ लर्निंग दैट डज नॉट नीड एसोसिएशन बिटवीन टू टाइप्स ऑफ स्टिमुलाई। दो स्टिमुलाई को एसोसिएट करने की जरूरत नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड नॉन एसोसिएटिव लर्निंग। इट इज ऑफ टू टाइप्स, हैबिचुएशन एंड सेंसिटाइजेशन। हैबिचुएशन मीन्स इफ देयर इज अ डिक्रीज इन रिस्पॉन्स टू ए बेनाइन स्टिमुलस। ये वर्ड को याद रखना है, जो हमारे लिए नॉन हार्मफुल स्टिमुलस है उसके रिस्पॉन्स में रिस्पॉन्स डिक्रीज होना। यदि कोई स्टिमुलस मिले और वो स्टिमुलस रिपीटेडली मिले, व्हेन स्टिमुलस प्रेजेंटेड रिपीटेडली, सो डिक्रीज इन रिस्पॉन्स टू बिनाइन स्टिमुलस व्हेन द स्टिमुलस इज प्रेजेंटेड रिपीटेडली, देन दिस प्रोसेस इज कॉल्ड हैबिचुएशन। जैसे हम लोग तो डिफरेंट टाइप ऑफ स्टिमुलाई से हैबिचुएट हो जाते हैं, हर बार उतने रिएक्ट नहीं करते हैं। कभी कभी देयर इज सम अनदर टाइप ऑफ स्टिमुलस दैट यहाँ पे नॉन बेनाइन होगा, यहाँ पे होगा नॉन बेनाइन, यार यू कैन से द नॉक्सियस नॉन बेनाइन, और इट इज आल्सो कॉल्ड एज, सो नॉन बेनाइन टाइप ऑफ स्टिमुलस इट इज कॉल्ड एज नॉक्सियस। सो सेंसिटाइजेशन इज इंक्रीज इन रिस्पॉन्स टू नॉक्सियस स्टिमुलस वन द स्टिमुलस इज प्रेजेंटेड रिपीटेडली। सो ये दोनों में डिफरेंस है। सो कमिंग वन बाय वन, व्हाट इज हैबिचुएशन? इट इज ए ग्रेजुअल डिक्रीज इन द रिस्पॉन्स टू स्टिमुलस व्हेन देयर इज व्हेन इट इज फ्रीक्वेंटली रिपीटेड, दैट इज कॉल्ड द हैबिचुएशन। एग्जाम्पल्स आर ए लाउड अनएक्सपेक्टेड साउंड दे प्रोड्यूस लुकिंग टुवर्ड्स दैट सोर्स ऑफ साउंड। जैसे आप घर में पढ़ाई कर रहे हो अपने टेबल पे बैठ के और अचानक से कोई एक साउंड सुनाई दे तो आप क्या करते हो, आप उठ करके जाके देखते हो बालकनी में कि क्या चल रहा है, और अकॉर्डिंगली या मान लो कोई पटाखा फूटा है तो आप जाके देखते हो उसके तरफ कि कहाँ से साउंड आया है,
और यदि वो साउंड यदि ज्यादा जोर का है तो इट इज एसोसिएटेड विद आवर ऑटोनॉमिक चेंजेस, दैट इज द चेंज इन हार्ट रेट एंड चेंज इन ब्लड प्रेशर। बट बाद में यही साउंड यदि बार बार रिपीट हो जाए, यदि सेम साउंड यदि बार बार रिपीट हो जाए तो आपको लगेगा ये तो कोई पटाखे खेल रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं। सो यू कैन रीड नाउ, अब आप उस चीज को इग्नोर भी कर सकते हो एंड साउंड टर्न्स टू बी इनसिग्निफिकेंट इफ रिपीटेशन इज डन और देयर इज नो रिस्पॉन्स और लिटिल रिस्पॉन्स। बाद में बोलोगे कोई नहीं, ऐसे तो खेलते रहते हैं, ऐसे ही पटाखे चलाते रहते। सो दिस टाइप ऑफ एग्जाम्पल इज कॉल्ड हैबिचुएशन, मीन्स पहले रिएक्शन होना फर्स्ट टाइम, दैट इज कॉल्ड, एंड देन आफ्टर दैट आफ्टर सम टाइम द सेम स्टिमुलस इज रिपीटेड, देन व्हाट यू विल फील, देयर इज नो रिस्पॉन्स और वेरी लिटिल रिस्पॉन्स। सो दैट डिक्रीज इन रिस्पॉन्स, सो दैट ग्रेजुअल डिक्रीज इन रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलस इज कॉल्ड एज हैबिचुएशन। सो हैबिचुएशन का मतलब क्या हुआ, ग्रेजुअल डिक्रीज इन रिस्पॉन्स टू स्टिमुलस व्हेन इट इज फ्रीक्वेंटली रिपीटेड बिकॉज दैट स्टिमुलस इज नॉन हार्मफुल। यदि आपके लिए इमीडिएट हार्म नहीं कर रहा है तो देन इट इज बिकम द हैबिट। नाउ इसी टाइम में मैं आपको सेंसिटाइजेशन बताऊँ। सपोज वो साउंड सुना और आप पढ़ाई में डिस्टर्ब हुए, बट बिकॉज यू आर रीडिंग सम सीरियस थिंग, सपोज आपका एग्जाम है और अब यदि कोई बार बार पटाखे फोड़ रहे हैं तो आप क्या करोगे, आपको गुस्सा और बढ़ता जाएगा। देखो आप ये सोचोगे एक बार हो गया चलो शायद नहीं होगा, लेकिन इस टाइम में आप देखोगे फिर से हो गया, आधे घंटे के बाद फिर हो गया, तो यू विल गेट रिपीटेड स्टिमुलस में अब आपको गुस्सा आना शुरू होगा। सो दैट थिंग इज कॉल्ड सेंसिटाइजेशन। सेम टाइप के स्टिमुलस है बट बिकॉज आई नीड द टाइम टू कंसंट्रेट, और इस टाइम में यदि स्टिमुलस आ जाए तो दिस इज कॉल्ड सेंसिटाइजेशन, ऑल्दो इट विल कम इन द नेक्स्ट स्लाइड्स। रिगार्डिंग हैबिचुएशन, इफ द स्टिमुलस इज रिपीटेड मेनी टाइम्स, पहला रिस्पॉन्स जो होता है दैट इज कॉल्ड द ओरिएंटेशन रिस्पॉन्स। यदि आपको स्टिमुलस दिए जाते हैं तो फर्स्ट रिस्पॉन्स इज कॉल्ड ओरिएंटेशन रिस्पॉन्स, इट रिस्पॉन्स। सो जो पहला जो नया रिस्पॉन्स है फर्स्ट टाइम जो आया, जैसे कोई आपने स्टिमुलस देखा तो फर्स्ट रिस्पॉन्स इज द नोवेल और द न्यू रिस्पॉन्स इज द ओरिएंटेशन, यू जस्ट सी व्हाट इट इज। देन आफ्टर दैट इफ इट इज रिपीटेड देन इफ इट इवोक्स लेस एंड लेस रिस्पॉन्स, यदि सब्जेक्ट बिकम हैबिचुएटेड टू द स्टिमुलस एंड देन इट स्टार्ट्स इग्नोरिंग। सो हैबिचुएशन मीन्स द प्रॉपर्टी ऑफ इग्नोरिंग द थिंग्स, यदि आप इग्नोर करने लगते हो देन इट इज कॉल्ड। इसको प्रैक्टिकली भी और लैब में भी इसका किया जाता है, एनिमल को कुछ ऐसे स्टिमुलस दिए जाते हैं जो कि बार बार रिपीट होंगे तो उसे फिर बाद में वो जो है सो इग्नोर करने लगता है उस स्टिमुलस को, उसके लगता है कि ये इन्वायरमेंट का कैरेक्टरिस्टिक है एंड ही गेट एकस्टम्ड और एडेप्टेड टू दैट कैरेक्टरिस्टिक। सो दिस इज बेसिकली हैबिचुएशन। एक एग्जाम्पल और है, जैसे कि आप घर में जाते हो और आप देखें कि घर में ड्राइंग रूम में एक बड़ा सा क्लॉक आपके लगाए गए हैं, तो आप पहले बार देखोगे बोलोगे इतना बड़ा क्लॉक शायद ये घर के लिए ठीक नहीं, या फिर या आप हो सकते हैं रिएक्ट करोगे कि ओ वेरी गुड वेरी नाइस इट लुक्स वेरी नाइस इन दिस सेटिंग। सपोज इस तरह से यदि आप रिएक्ट करते हो तो आप पहली बार यदि आप घुसते हो पहले दिन तो योर रिएक्शन इज समथिंग डिफरेंट, बट सेम चीज को सेम क्लॉक को सेम सेटिंग्स को यदि आप दिन आप चार बार पांच बार छह बार दस बार देख लेते हो तो यू विल स्टार्ट इग्नोरिंग द थिंग्स। सो आफ्टर सम टाइम यू गेट इग्नोर टू दिस कैरेक्टरिस्टिक। सो दिस इज द बेसिकली वन अनदर एग्जांपल ऑफ हैबिचुएशन। हैबिचुएशन इट इज बेसिकली स्टिमुलस स्पेसिफिक। हैबिचुएशन इज बेसिकली स्टिमुलस स्पेसिफिक लाइक ट्रैफिक नॉइज या मदर एंड बेबी, ये हमारे स्टिमुलस स्पेसिफिक होते हैं, जैसे मद बेबी का साउंड से और उससे हैबिचुएट होना, जैसे कि बेबी रो भी रही है तब भी मदर को कभी कभी नींद आ जाती है बिकॉज सी गेट हैबिचुएटेड, या ट्रैफिक नॉइज होने के बाद भी हम उतना रिएक्ट नहीं करते हैं। लेकिन वही चीज यदि सेम नॉइज यदि आप साइलेंटली बैठे हो और यदि हो जाए तो यू विल रिएक्ट मोर। मैकेनिज्म क्या है इसमें, रिपीटेशन ऑफ स्टिमुलस देने से इट क्लोजेज द कैल्शियम आयन चैनल, इट क्लोजेज द कैल्शियम आयन चैनल्स इन प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन। यू नो द प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन में कैल्शियम आयन चैनल होते हैं
जो चैनल बेसिकली ओपन होने से हमारे प्रीसिनेप्टिक वेसिकल्स हैं जिनका कि अपने प्रीसिनेप्टिक मेम्ब्रेन से मर्ज करते हैं, सो बिकॉज ऑफ द रिपीटेशन होने से वो प्रीसिनेप्टिक कैल्शियम चैनल जो है वो हमारे वो क्लोज हो जाते हैं, और यदि वो क्लोज हो जाएंगे तो कैल्शियम इन्फ्लक्स कम हो जाएगा प्रीसिनेप्टिक न्यूरॉन में, एंड दैट लीड्स टू डिक्रीज इन द रिलीज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर्स, and that causes the decrease in the behavioral response. अब यहाँ पे decrease in neurotransmitter तक में ही learning नहीं है, learning तब बोलेंगे जब when it is the decrease in the behavior to stimulus. इसका experimental experiment aplasia या इसी का दूसरा नाम है इस animal का, that is aplasia में करा गया, इसी का दूसरा नाम है pila, और हम लोग उसे snail बोलते हैं, snail, snail means घोंगा, घोंगा घोंगा बरसात के महीने में आ जाते हैं आपके खेतों में, और इस तरह से दैट इज कॉल्ड एप्लासिया के उसके ऊपर, उसके जो साइफोन के ऊपर में एक टच किया जाता है शुरू में, जब आप उसको टच करोगे तो वो अपना गिल को अंदर की तरफ खींच लेगी, कैसे, क्योंकि उसे लगेगा कि दैट कैन बी डेंजरस, लेकिन यदि आप उसे यदि फिर से यदि माइल्ड टच यदि बार बार करो, पांच बार छह बार, तो शुरुआती केज में क्या होंगे, इसके एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर ज्यादा रिलीज होंगे, और ये न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होंगे तो ये जो है सो अपना एक्साइटेशन हो जाएगा और इसके गिल को वो रिट्रैक्ट कर लेगा, लेकिन यही चीज यदि रिपीटेड स्टिमुलस दिए जाए, बार बार दिए जाए, एंड ही बिकम्स हैबिचुएटेड, व्हाट हैपेंस, यू कैन सी द नंबर ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर्स एट द साइनेप्सेस गेट रिड्यूस्ड, एंड दैट रिड्यूस्ड न्यूरोट्रांसमीटर्स लीड्स टू द लेसर रिस्पॉन्स, बाद में उसी एप्लासिया को यदि आप बार बार यदि टच करते जाओगे तो वो पहले पूरा खींच ले रहा था, लेकिन बाद में वो देखोगे कि आप पूरा अंदर नहीं आया, मीन्स थोड़ा सा रिएक्ट करके छोड़ दे रहा है, या यू कैन से कि वो इस स्टिमुलस को इग्नोर कर रहा है, बिकॉज ही फील्स दैट एनिमल फील्स दैट कि बेसिकली इट इज नॉन हार्मफुल, कि आप उसको टच कर रहे हो लेकिन तब भी उसको लग ही नहीं रहा है कि हार्मफुल है, तो अगली बार शुरू में जो एक दो बार वो हार्मफुल समझ के रिएक्ट कर रहे थे, न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो रहे थे, बाद में जब हैबिचुएट हो जाए तो देयर इज द डिक्रीज इन द नंबर ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, डिक्रीज इन द क्वांटिटी ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज, सो दिस इज कॉल्ड हैबिचुएशन, सो दिस होल प्रोसेस इज कॉल्ड हैबिचुएशन प्रोसेस. Now coming to the next type of non-associative learning, जहाँ पे repeated of stimulus, but यहाँ पे क्या again, it is not associated with the two or different type of stimulus, it is the single stimulus, but if it is repeated multiple times, but if that stimulus is a painful or unpleasant, it causes the increase in the response when it is frequently repeated. So this is the another example when there is the frequently repeated, jab stimulus ko bar bar diya jaye, so this is called sensitization. Examples of sensitization is example like one normally ignore a stray dog by habituation. कोई आप रोड पे जा रहे हो, चलते फिरते हो, और आपने कुत्ते को देखा, तो हमें क्या होता है, शुरू शुरू में कुत्ते को देख के डर लगता है, लेकिन आप यदि सेम जगह पे सेम डॉग को बार बार देखते हो तो यू बिकम हैबिचुएटेड. नाउ थिंक ए टाइम, यदि वही कुत्ता यदि किसी को काट ले या आपको काट ले तो यू विल बिकम मोर अटेंटिव. नेक्स्ट टाइम यदि आप कुत्ते को देखोगे तो आप पहले से दूर भागोगे, सो दैट इज द एवर्जन रिएक्शन, एंड वो फिर लंबे टाइम तक रहेगा वो डर आपका, जो पहले हैबिचुएशन ने खत्म किया था, लेकिन यदि आपको काट जाए या किसी को काट जाए, किसी रिलेटिव को या किसी फ्रेंड को, तो व्हाट इज इट इज नाउ द पेनफुल स्टिमुलस. यदि पेनफुल हो, अनप्लीजेंट हो, आपको टेंशन हो जाएगा कि कुत्ते के काटने से कोई मुझे वायरल इन्फेक्शन रेबीज ना हो जाए, तो क्या करेंगे आप, यू विल बिकम मोर अटेंटिव. तो नेक्स्ट टाइम आप कुत्ते को दूर भी देखोगे, जितने में पहले आप आराम से उसके बगल से निकल जाते थे, अब आप उसके नजदीक भी रहोगे या कोई दूसरा भी कुत्ता होगा, तो यू विल गेट अवर्टेड. सो दिस इज कॉल्ड बेसिकली द सेंसिटाइजेशन. यू विल स्टार्ट रन अवे फ्रॉम दैट प्लेस, दैट इज कॉल्ड सेंसिटाइजेशन. इट इज स्टिमुलस स्पेसिफिक, लेकिन आप अभी कुत्ते को देखकर ही भागोगे, ऐसा तो नहीं करोगे कि आप कोई गाय को भी देखोगे तब भी भागने लगोगे, नहीं भागोगे. आपको लगेगा, आपको पता है अपने इंफॉर्मेशन से, अपने नॉलेज सिस्टम से, कि गाय का काटना मेरे लिए हार्मफुल नहीं है, गाय काटती नहीं है, गाय के आप बिल्कुल नजदीक जाकर उसको सलाह भी सकते हो. सो दैट इज बेसिकली द स्टिमुलस स्पेसिफिक. सो यही चीज जानना जरूरी है कि वन हु इज बिटन बाय डॉग इज नॉट नेसेसरली टू बी अफ्रेड बाय
दी डंकी और दी काउस, तो वो काय और या डंकी के को देख के उतना ज्यादा डरेगा नहीं जितना कुत्ते को देख के डरेगा. सो दिस इज बेसिकली द एग्जाम्पल ऑफ सेंसिटाइजेशन. इट इज बीइंग स्टिमुलस स्पेसिफिक का मीनिंग समझ में आया कि आपको इट इज स्टिमुलस इफेक्टिव. इट इज ओनली सीन व्हेन देयर इज द पेनफुल और द अनप्लीजेंट स्टिमुलस एंड इफ इट इज दैट इज द फ्रीक्वेंटली रिपीटेड. सो दैट एवर्जन रिएक्शन और यू कैन से द रिएक्शन दैट इज कॉल्ड रिएक्शन occurring whenever there is the repeated stimulus and that stimulus is painful. So this process is called as the sensitization. एक और एग्जाम्पल देखिए स्पैंकिंग. अब देखो ये फादर अपने सन को थोड़ा सा सन ने थोड़ा सा नोटी हरकत किया होगा तो उसे हल्का सा उसे पैट करते हैं पीछे से, दैट कॉल स्पैंकिंग. अब दैट स्पैंकिंग यदि बच्चे को पहली बार में चोट ज्यादा लग गया है तो अब यदि दूसरी बार यदि उसे बोलेंगे तो विदा लगे ही he just he feels कि हाथ उठाया गया he will start crying, he will start shouting. So this type of thing is the example of the sensitization. So now you can easily correlate it in our daily life. This type of examples are normally seen. ये क्यों होता है, why this occurs sensitization? The cause of this is the presynaptic facilitation by the third interneuron. अब ये दो न्यूरॉन्स थे, अब इनके साथ यदि कोई थर्ड इंटरन्यूरॉन है जो कि नॉक्सियस स्टिमुलस देने पे फैसिलिटेटर टर्मिनल में जाके कोई न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज कर दे, यदि फैसिलिटेटर टर्म्स में जाकर के न्यूरोट्रांसमीटर लाइक सेरोटोनिन रिलीज कर दे, अब ये सेरोटोनिन इसके अंदर आए प्रीसिनेप्टिक न्यूरॉन में और वहां जाके दूसरे सेकेंड मैसेंजर सिस्टम को एक्टिवेट करके ज्यादा न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करवाए, ज्यादा कैल्शियम आयन या साइक्लिक एएमपी के थ्रू ज्यादा न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करवाए. सो देन इट इज कॉल्ड द सेंसिटाइजेशन. सो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड प्रीसिनेप्टिक फैसिलिटेशन. वी हैव आल्सो लर्नड दिस टॉपिक प्रीसिनेप्टिक फैसिलिटेशन और इट इज आल्सो कॉल्ड एज प्रीसिनेप्टिक पोटेंशिएशन या प्रीसिनेप्टिक पोटेंशिएशन. इट इज आल्सो कॉल्ड एज सेंसिटाइजेशन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इज दिस. सो साइनेप्स के प्रॉपर्टीज चैप्टर में हमने ये चीज पढ़ा था. सो इन द सेंसरी सिस्टम जब हमने शुरू किया था तो दिस इज द अनदर टाइप ऑफ लर्निंग. हम दूसरा चीज लर्न कर लिया उस यहाँ पे जैसे स्पैंकिंग के टाइम में उसने लर्न कर लिया था पिछले स्लाइड में जो आई हैव नोटेड जब उसको स्पैंक कर रहे थे तो ही लर्न दैट कि अब अगली बार आएगा तो शायद उतनी जोर से आएगा लेकिन ही स्टार्ट शाउटिंग. So that shouting is basically because of the neurotransmitter released from the another interneuron which are connecting the presynaptic terminal, that is the facilitated terminal, and that leads to the more. इसका भी एग्जाम्पल बेसिकली वही पायला में देखा गया है कि पायला को जो या एप्लासिया में था उसमें यदि पहले बार हमने टैक्टाइल स्टिमुलस से एग्जांपल किया था कि टच रिसेप्टर से, लेकिन यदि सेंसिटाइजेशन स्टिमुलस दिया जाए उसके टेल में यदि पिन चुभाया जाए या कोई इलेक्ट्रिक करंट हल्का सा लगाया जाए तो यू विल सी कि फर्स्ट स्टिमुलस देने से वो जैसे मान लो आपने उसे पेनफुल स्टिमुलस दिया नॉन नॉक्सियस स्टिमुलस तो पहली बार जो रिस्पॉन्स आएगा मोटर और सेंसरी न्यूरॉन में अगली बार यदि आप सेम यदि करंट देते हो तो व्हाट विल हैपन इट विल बी मोर यदि सेंसिटाइज हो जाए दो तीन बार करने के बाद तो वो उसके नजदीक पहुंचने से उससे कम वोल्टेज भी दोगे या उतना ही वोल्टेज दोगे तो रिएक्शन विल बी मोर. सो देयर विल बी मोर सेंसरी रिएक्शन, देयर विल बी मोर मोटर रिएक्शन. सो मोर मोटर न्यूरॉन में और एज वेल एज सेंसरी न्यूरॉन में ज्यादा एक्टिविटी होती है. सो दिस इज द बेसिकली द एग्जांपल ऑफ सेंसिटाइजेशन. मैकेनिज्म इसका क्या है, मैकेनिज्म जो अभी मैंने पिछले डायग्राम में बताया था बेसिकली दी फैसिलिटेटर न्यूरॉन से न्यूरोट्रांसमीटर ज्यादा रिलीज होना और दैट न्यूरॉन विल लीड टू द इंक्रीज ऑफ द साइक्लिक एएमपी और द कैल्शियम. इट इज स्टार्ट्स विद द फर्स्ट नॉक्सियस स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस दैट कॉजेज द फैसिलिटेटर न्यूरॉन और द सेरोटोनिन टू रिलीज एंड दैट कॉजेज साइक्लिक एएमपी इन द प्रीसिनेप्टिक न्यूरॉन एंड दैट कॉजेज द ब्लॉकेज ऑफ द पोटेशियम चैनल जो कि उसको रिपोलराइज करने में हेल्प करता था
देन दैट लीड्स टू द डीपोलराइजेशन ऑफ द प्रीसिनेप्टिक, यानी कि ब्लॉकेज यदि हो जाए कैल्शियम चैनल का तो ज्यादा बेटर डीपोलराइज हो पाएगा. सो दैट इज बेसिकली द सेंसिटाइजेशन. इट ऑल्सो कीप्स बेसिकली द कैल्शियम आयन ओपन एंड दैट लीड्स टू द मोर कैल्शियम इनफ्लक्स, एंड मोर कैल्शियम इनफ्लक्स लीड्स टू द इंक्रीज रिलीज ऑफ न्यूरो ट्रांसमीटर, एंड फाइनली देयर इज द इंक्रीज बिहेवियरल रिस्पॉन्स to the milder form of the stimuli also. So यदि कोई strong stimuli दिया जाए और यदि वो repeated किए जाए तो then what happens? There is the increased behavioral response to the milder stimuli. So this is the basically the mechanism of sensitization process. ये वही डायग्राम दिखाया गया है कि प्री सेनेप्टिक न्यूरॉन से प्री सेरोटोनिन रिलीज हो रहे हैं, दैट इज 5-HT, एंड दैट कॉजेज दैट एक्ट्स ऑन द बेसिकली वाया द डिफरेंट चैनल्स, बेसिकली द पोटेशियम चैनल को ओपन रख क्लोज होने से रोकता है, और जिसकी वजह से कैल्शियम चैनल ज़्यादा ओपन रह जाएंगे, और कैल्शियम चैनल ओपन रहने से ज़्यादा कैल्शियम की अवेलेबिलिटी रह जाएगी, और ज़्यादा अवेलेबिलिटी होने से यू कैन सी हियर द कैल्शियम एल टाइप एंड द एन टाइप, ज़्यादा कैल्शियम की अवेलेबिलिटी रह जाने से व्हाट हैपेंस द मोर न्यूरो ट्रांसमीटर वेसाइकल, जो वेसाइकल न्यूरो ट्रांसमीटर लिए वो ज़्यादा न्यूरो ट्रांसमीटर रिलीज कर पाएंगे. सो दिस इज बेसिकली द एग्जाम्पल ऑफ द Now we will learn about associative learning. ये ज़्यादा important है associative learning. आप लोगों से exam में पूछा जाता है. So I will read associative learning, or we will discuss associative learning in the next lecture. Thank you all.